दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है, जब आपने नया फ़ोन खरीदा था तो इसका आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे-धीरे आवाज़ कम हो चुका है। तो ऐसे में कई लोग करते क्या है ना, डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर, मोबाइल केयर में, और वे करते क्या है ना कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं, या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज करते हैं। लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं तो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना 500 गुना तेज आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए, आपका फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। वह सेटिंग कौन सा है, उससे कैसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, कभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं की तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए फ्रेंड, हम बताते हैं कि आप अपने फ़ोन की आवाज़ को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, कैसे बढ़ा सकते हैं, सब कुछ इस वीडियो। तो अगर आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत ही कम हो चुका है तो आप इसे कैसे बढ़ाएंगे, कैसे सब कुछ सही करेंगे, क्योंकि आप जब नया फ़ोन ख़रीदा था उस समय आपका आवाज़ सही था। धीरे धीरे आपका फ़ोन जैसे पुराना होता गया वैसे आवाज़ आपका कम हो चुका है। तो आज के वीडियो में बताने वाला हूँ, आपका फ़ोन का आवाज़ बिल्कुल नया जैसा बजेगा, उससे भी तेज़ बजेगा। सब कुछ इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाला हूँ। वीडियो बहुत ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए फ्रेंड, हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड, हम सबसे पहले आपको फर्स्ट सेटिंग के बारे में बताते हैं। तो सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। जब सेटिंग को ओपन करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है साउंड एंड वाइब्रेशन का। इस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मीडिया वॉल्यूम का सेटिंग है। इस वॉल्यूम वाले बटन को जितना चाहिए उतना अपने बढ़ा सकते हैं, अपने हिसाब से घटा सकते हैं। यहाँ पे ये फर्स्ट सेटिंग करना है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ वॉल्यूम बटन का सेटिंग है, इस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम पर है तो यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम पे रखना होगा। अगर आपके फ़ोन के अंदर रिंगटोन वॉल्यूम पे होगा तो रिंगटोन वॉल्यूम से मीडिया वॉल्यूम पे आपको करना होगा, ठीक है। यहाँ पे 2 नंबर का ही सेटिंग है। अब हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग 3 नंबर का बताने वाले हैं। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यहाँ से बैक जाना है, बैक जाना है, ठीक है। सेटिंग के अंदर आना है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है एडिशनल सेटिंग। एडिशनल सेटिंग पे ओके कर देना है। जैसे करेंगे ओपन, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है एक्सेसिबिलिटी। इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है मोनो ऑडियो। देखिए दोस्तों, मोनो ऑडियो ये आपके फ़ोन के अंदर बंद होता है। इस सेटिंग को सिर्फ आपको ऑन कर देना है। जैसे ऑन करेंगे ना तो आपके फ़ोन की आवाज़ है ना काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है ना। बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा, उससे भी तेज़ बजेगा, ठीक है। यहाँ पे 3 नंबर का ये सेटिंग है। अब हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट 4 नंबर की सेटिंग बताने वाले हैं दोस्तों। तो ध्यान से देखिए, यहाँ से बैक जाना है, बैक जाना है, बैक जाना है, ठीक है दोस्तों। आपको करना क्या है कि एक आपको घर पे सुई या अल्पिन ले लेना है, ठीक है। देखिए इस तरह का सुई या अल्पिन ले लीजिएगा। अगर आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ कम हो चुका है तो जहाँ पे यह स्पीकर का होल होता है इसमें देखिए दोस्तों, यहाँ पे सुई लगा देना है और इस तरीके से अपने होल को साफ कर लेना है, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से आपको साफ करना है, इस तरीके से साफ करना है, ऐसे ऐसे करके साफ करना है। और यहाँ पे जहाँ जहाँ भी आपका ये स्पीकर वाला छेदा है यहाँ पे आपको साफ कर लेना है। यहाँ आगे में भी आपको साफ कर लेना है। देखिए दोस्तों, आगे में जो है ना यहाँ पे भी आपको ऐसे ऐसे करके साफ कर लेना। अगर आप दोस्तों ये चारों सेटिंग अपने फ़ोन के अंदर आप इनेबल कर लेते हैं, अप्लाई कर लेते हैं, तो आपका फ़ोन का आवाज़ है ना वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, नया से भी तेज़ बजेगा। तो आई होप दोस्तों हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे। हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ नई वीडियो में।